नमस्कार, हिमशरी लाइफस्टाइल में आप लोगों का स्वागत है। बदलते मौसम में अगर आप भी दूध पी रहे हैं खांसी जुकाम में, तो वो आपको काफ़ी नुकसान दे सकता है। दूध का सेवन करें तो उसमें अदरक कूटकर डाल लें, कुछ इस तरह से। उसको बॉईल कर लें जिससे कफ जैसी समस्या नहीं बनेगी। अगर आप अदरक वाला दूध नहीं पी पा रहे हैं तो इसी में चाय की पत्ती, हल्की चीनी डालकर आप पी सकते हैं चाय बनाकर। हमने 2 चम्मच चीनी डाल दी है, चम्मच चाय की पत्ती डाल दी है। वो बिल्कुल स्लो गैस पर होने दें। टेस्ट अच्छा हो जाए, करी बनी रहे। ये चाय हमारी बन चुकी है, अब हम इसे छान लेंगे। फ्रेंड, ये बदलते मौसम में अदरक वाली चाय बहुत लाभदायक होती है। अगर आपको कफ जैसी समस्या है तो उसके लिए चाय बहुत फायदेमंद होती है।